ये बाबा सुपर इश्यूज वगैरह क्या है? वो सब हिंदू की दीवान है। तो मुसलमान क्या हो गया? मुसलमान नहीं भैया बात सुनो ना, अपने बाबा क्या पहचान से कीजिए, क्या पहचान अपनी पहचान से कीजिए आप। ये तुम्हारी पहचान है क्या? हाँ ये बाबा हमारी पहचान है। हमारे पहचान है। तूने कब से लिख रखा नाम? तो बाबा तो 30 साल पुरानी दुकान है ना। तो हम जब आपके पास आए थे पिछली बार, नहीं आपने है ना, आप मत करना, जो नाम है तुम्हारा वो नाम रखो। ठीक है। आपका नाम क्या भैया? अपना नाम? मेरा नाम मोहम्मद दीपक है भाई। मोहम्मद दीपक है आपका नाम।